ठीक है, इतना सोच रहा था मेरा काम। You can change a new career letter. But exclusively याद हूँ। अरे स्टोरी तो चूज कर, ऑनलाइन खेलेगा कि ऑफ GTA प्लस में खेलेगा या स्टोरी में खेलेगा? इसमें खेलना है, इसमें खेलना है? ऑनलाइन चला ना, ऑनलाइन स्टोरी देख, स्टोरी स्टोरी हो गया तो ऑनलाइन चेंज बाद में। ऑनलाइन सही है ना, ऑनलाइन को दिक्कत नहीं है। जेंडर मानने दो, यहीं पे कर देते रहो। Yeah, lead a escaping criminal empire, employ other bodyguard and fund the employment extra by trading. अच्छा, तुम कौन सा लेना चाह रहे हो? ओपन नाइट क्लब एंड टर्न इट टू हॉस्टल पार्टी।